નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ અંતરંગ. આજે કદાચ અહીંયા જોઈને આપને ફીલ તો થયું જ હશે કે નોર્મલી પાછળ બેકડ્રોપ પ્રોપર ઓડિટોરિયમમાં સ્ટુડિયોમાં આ કાર્યક્રમના શૂટ થતા હોય છે, પરંતુ આજે બિલકુલ અલગ એમ્બિયન્સમાં એક અલગ બેકડ્રોપ સાથે જ્યારે શૂટ થઈ રહ્યું છે તો બટ ઓબ્વિયસ છે કે આજે ગેસ્ટ પણ કંઈક અલગ જ હશે. અમારી સાથે છે વર્સેટાઇલ પર્સનાલિટી અમોલ પાલેકર. અમોલ પાલેકરજી, આપકા સ્વાગત હૈ કાર્યક્રમમાં. સબસે પહેલે તો મેં પૂછના ચાહુંગા, હમ યહાં દેખ કે હી બાત કરેંગે આઈ ટુ આઈ કોન્ટેક્ટ સે સીધા. પહેલે મેં પૂછના ચાહુંગા કે નોર્મલી એસા કહા જાતા હૈ કે આર્ટિસ્ટ બનાયા નહીં જાતા, આર્ટિસ્ટ પેદા હોતા હૈ. હરેક કે અંદર કોઈ ના કોઈ એક આર્ટ પડી હોતી હૈ, લેકિન કઈ લોકો કો બચપન મેં માલુમ પડ જાતા હૈ કે અરે ઇનમે તો યે આર્ટ હૈ, કઈ લોકો કો થોડે વક્ત કે બાદ. અમોલજી એઝ એન આર્ટિસ્ટ કબ રિકગ્નાઇઝ હુએ થે? આપકે સવાલ કા જવાબ દું ઉસસે પહેલે મેં એક બાત કહેના ચાહુંગા કે યે જો ગલતફહેમી હમ લોગ ઓર ઝ્યાદા ફૈલાને સે પહેલે કે આર્ટિસ્ટ પૈદા હોતા હૈ બનાયા નહીં જાતા, યે ગલતફહેમી હૈ. બન ભી સકતા હૈ, ઇસકા કારણ મેં બતાતા હું. હમ લોગ જબ કહેતે હૈં કે આર્ટિસ્ટ પૈદા હોતા હૈ તો પૈદા હુઈ હર વ્યક્તિ યે માન કે ચલતી હૈ કે મેં તો આર્ટિસ્ટ હું, મુજે બનાને કી કોઈ જરૂરત નહીં હૈ. કિસી કો ભી આર્ટિસ્ટ બનાયા નહીં જાતા, વો પૈદા હો જાતા હૈ. તો યે ઇસ તરહ કી ગલતફહેમી હમ લોગોને ઓર ઝ્યાદા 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 ફૈલાઈ હૈ, તો વો સબસે પહેલે મેં ખતમ કર દેના ચાહતા હું. કોઈ ભી આર્ટિસ્ટ હૈ તો ઉસકો જિસ કિસ જિસ કલા પ્રકાર મેં વો કામ કરના ચાહતા હૈ, જિસ કલા ક્ષેત્ર મેં કુછ કરકે દિખાના ચાહતા હૈ, ઉસ કલા ક્ષેત્ર કે નિયમ ક્યા હૈ, ઉસ કલા ક્ષેત્ર કી ગ્રામર ક્યા હૈ, ઉસ કલા ક્ષેત્ર કી ક્રાફ્ટ ક્યા હૈ. કારીગરી જો હોતી હૈ વો સીખના જરૂરી હૈ. બાકી કલા વાલા કી બાત હમ બાદ મેં કરેંગે, લેકિન ઉસ ક્ષેત્ર મેં અગર આના હૈ તો ઉસકી બેઝિક જો હૈ. મેં બહોત બહોત છોટી વાત કરતા હું, અગર આપકો મિટ્ટી કા ઘડા બનાના હૈ, વો મિટ્ટી કા ઘડા બનાને કે લિયે કિસ કિસમ કી મિટ્ટી લેના જરૂરી હૈ? કોઈ ભી મિટ્ટી ઉઠા કે તો ઘડા બન નહીં સકતા, તો કૌન સી મિટ્ટી લેની હૈ? ઉસમે મિટ્ટી લેને કે બાદ ઉસમે પાણી કિતના ડાલના હૈ? વો યે સબ મિશ્રણ હોને કે બાદ વો જો પૈયા હૈ વો કિસ સ્પીડ સે ઘુમાના હૈ, વો ક્યા ક્યા સબ કરના હૈ, ફિર ઉસ પે કિતના પ્રેશર દેના હૈ, ક્યા કરના હૈ, યે સબ સીખે બગૈર આપ ઘડા નહીં બના સકતે. યે બાત અગર આપ માન લેતે હૈ તો ફિર કલા સીખને મેં આપ હિચકિચાતે ક્યું હૈ? સહી હૈ, એક બાત. દૂસરી બાત, ઉસકે આગે યે સબ સીખને કે બાદ ફિર એસે ગિને ચુને લોગ હોતે હૈ જો ઉસ ગ્રામર સે ઉસ ક્રાફ્ટ સે બહોત ઉપર ઉઠ જાતે હૈ. લેકિન ગ્રામર તોડને કે લિયે પહેલે આપકો ગ્રામર માલુમ હોના ચાહીએ, ઓર જબ વો ગ્રામર ઇતના માલુમ હો ગયા કે આપ કહેતે નહીં મેં ઇસસે અલગ કુછ કરૂંગા ઓર મેં અપના ખુદ કા ગ્રામર બનાઉંગા, તો યે કર સકને વાલે લોગ ગિને ચુને લોગ, બહોત ગિને ચુને લોગ હોતે હૈ. હર આદમી વો નહીં હોતા, હર કલાકાર વો નહીં હોતા. યે અગર એક બાર હમ લોગ માન લે કે ભૈયા મેં કલાકાર હું, લેકિન મેં છોટા કલાકાર હું, મેં ગ્રેટ ગ્રેટ કલાકાર નહીં હું, તો યે અગર માન કે શરૂઆત કરે તો યે ગલતફહેમી બંધ હો જાયેગી ઓર વહાં સે શાયદ કલાકાર કો ઓર બડા હોને મેં ઓર જ્યાદા અચ્છી તરહ સે ઉભરને મેં મદદ હો સકે. ઇસ મિટ્ટી કો કિસને પહેચાના થા કે યે મિટ્ટી હૈ જો સહી હમ મોલ્ડ કર સકતે હૈ? વહી વહી બાત આ રહા હું, કિસને સબસે પહેલે પહેચાના કિસને અમોલ જી કી ઇસ કલા કો? કોઈ ના તો કોઈ તો હોગા. નહીં એસા તો મુજે પતા નહીં, લેકિન મુજે એક એક કિસ્સા યાદ હૈ જો મેરી જિંદગી મેં બહોત
बहुत ही महत्व रखता है मेरे हिसाब से, वो ये है कि मैं जब स्कूल में था जी, मैं अच्छा स्टूडेंट था, अच्छे मार्क्स मिलते थे, आई वॉज इन टॉप 10 ऑफ द क्लास, बड़ी अच्छी स्कूल थी बम्बई की। ये सब होने के बाद मैं जब नौवीं कक्षा पास हो गया तो मेरे माता पिता ने एक निर्णय लिया कि मुझे बोर्डिंग स्कूल भेजा जाए। ओके। अब बोर्डिंग स्कूल भेजने का जो उनका निर्णय था वो काफ़ी चौंकन्ना करने वाला था, क्योंकि एक धारणा ये होती थी कि जो स्टूडेंट सही पढ़ाई नहीं करता, गुंडागिरी के कहने के हिसाब से काम नहीं करता, गुंडागिरी करता है, फेल होते रहता है, उस सुधारने के लिए हॉस्टल का इस्तेमाल होता है, उसको बोर्डिंग भेजा जाता था। तो मैं तो ऐसा था नहीं, तो मैंने भी पूछा कि मुझे क्यों आप बोर्डिंग क्यों भेजना चाहती है, तो उन्होंने कहा कि बेटे सिर्फ स्कूल पढ़ना और किताबें पढ़ना वो ज़िंदगी नहीं है, ये ज़िंदगी नहीं है, ये शिक्षा भी नहीं है, तुमको अगर सही माने में कुछ सीखना है तो उसके लिए थोड़ा घर से बाहर जाके अपने पैरों पे खड़ा हो जा, वहाँ तुमको जो सीख मिलेगी उससे शायद तुम और अच्छे इंसान बन जाओगे। यहाँ रोकूँगा, मुझे आपने बताया कि बोर्डिंग के बारे में ही कहा जाता था कि जो सही पढ़ाई नहीं करते, सही में ओबीडेंट थे कैसे? कैसे अमोल जी, अगर बचपन में कैसे थे? आपने बताया नाइन्थ तक मैं पढ़ाई में तो सही है, लेकिन मस्ती बस्ती भी कहीं तो वो तो कुछ नहीं, बिल्कुल सीधे साधे, बिल्कुल सीधे साधे और बिल्कुल ओबीडियंट, जिसे अच्छा स्टूडेंट कहा जाता है। सिर्फ पढ़ाई में नहीं, वर्तन में भी, सभी चीज़ों में, सभी चीज़ों में वैसे मैं था। तो मेरे माता पिता ये चाहते थे कि ये पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा खेल कूद भी करें और थोड़ी बदमाशी भी सीखे बाहर जाके, ताकि जिंदगी में अपने पैरों पे खड़ा होने के लिए जो जो चीज़ें करनी ज़रूरी है अपनी सुरक्षा के लिए और बड़ा होने के लिए, वो ये सीख ले। इसलिए उन्होंने ये निर्णय लिया। एक तो ये निर्णय आज मैं जब पीछे मुड़ के देखता हूँ तो मुझे लगता है कि ये दोनों मेरे माता पिता की, उनकी जो एक समझ थी ज़िंदगी के बारे में, जो समझ थी वो इतनी आउटस्टैंडिंग थी, और उससे उन्होंने ये निर्णय लिया। मैं जब बोर्डिंग स्कूल गया तो बोर्डिंग स्कूल वॉज एट अ प्लेस कॉल्ड घोलवड़, विच इज़ ऑन द बॉर्डर ऑफ महाराष्ट्र एंड गुजरात। तो वहाँ जाने के बाद मुझे आज भी याद है, कुछ दूसरा तीसरा दिन स्कूल का होगा, दैट आई आप बात कर रहे हो टेंथ में जब आए कि नाइन्थ के बाद, टेंथ में, और वो कौन सा साल था? दिस वॉज इन लेट 50s। ओके फाइन, 57-58 साल होगा। दूसरा दिन स्कूल का, स्कूल का कुछ हमको निबंध लिखने को बोला था, तो मैंने निबंध लिखा, टीचर को बहुत पसंद आया। सब्जेक्ट कौन सा था? कुछ प्रवास वर्णन था, याद नहीं है लेकिन इतना याद है। तो उन्होंने कहा भैया ये बड़ा अच्छा लिखा है, किसने लिखा है? तो मैं उठ के खड़ा हो गया, तो उन्होंने कहा कि ये अच्छा निबंध लिखा है, उन्होंने पढ़ के सुनाया पूरे क्लास को और बोला ये नया लड़का जो आया इसने बड़ा अच्छा लिखा है, ये वगैरह वगैरह। फिर उन्होंने मुझे कहा कि क्लास ख़त्म होने के बाद मुझे आके मिल लो। तो फिर मैं मिला उनसे, उन्होंने पूछताछ की, सब किया, फिर उन्होंने मुझे पूछा कि ये बड़ा अच्छा लिखा है तुमने ऋतुचक्र पढ़ा है? ऋतुचक्र एक ऐसी किताब है मराठी की, दुर्गा भागवत जो बहुत बड़ा नाम है, बहुत से क्षेत्र में उनका जो योगदान है वो बहुत बड़ा रहा है, एक जिसे सही मायने में जिन्हें विदुषी कह सकते हैं वैसी वो औरत थी। तो उनकी लिखी हुई एक किताब है, और कुछ नहीं, हमारे जो
हमारे देश में जो अलग अलग ऋतु हैं उन ऋतु में यहाँ निसर्ग में क्या क्या बदलाव आते हैं उसके बारे में बहुत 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 अच्छा एक बहुत बहुत ही बढ़िया किताब है। तो टीचर ने मुझे पूछा कि आपने क्या वो ऋतु चक्र पढ़ी है, मैंने कहा ना। उन्होंने कहा दुर्गा भागवत नाम सुना है, मैंने कहा ना। तो उन्होंने कहा अच्छा एक काम कर, अपनी लाइब्रेरी में स्कूल की लाइब्रेरी में ये किताब है, जाके वहाँ पढ़ लो। मैंने कहा हाँ। उन्होंने कहा एक बात याद रखना, इसका तुम्हारे स्टडी से कोई मतलब नहीं है, इस पे तुमको कोई सवाल नहीं आने वाले। हाँ। ना तो वो पढ़ने से तुमको तुमको कोई ज़्यादा मार्क नहीं मिलने वाले, फिर भी मुझे लगता है कि तुमको ये पढ़नी चाहिए किताब, और पढ़ने के बाद आके फिर से मेरे साथ बात कर लो। ओके। अब ये ऐसा मेरे हिसाब से एक ऐसा मोड़ है जो मेरे माता पिता ने किया, और उसके तुरंत बाद में ये कि एक टीचर स्टूडेंट से कहता है कि इसका तुम्हारे सिलेबस से कोई ताल्लुक नहीं है, इससे तुमको ज़्यादा मार्क्स नहीं मिलने वाले, फिर भी तुम ये पढ़ो क्योंकि ये पढ़ने से शायद तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ बदलाव आएगा। ये जो एक विजन है और एक लाइफ को देखने की जो संभावना है और उसमें से क्या क्या उभर सकता है, ये सारी जो प्रक्रिया है मुझे लगता है वो वहाँ से शुरू हुई थी वहाँ से। लेकिन यहाँ मैं रुकूँगा, वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का। दर्शक मित्रों, ब्रेक बाद बात करीशु अमोल पालेकर जी साथ है, बीजा तबक्कानी। पगले पगले श्वासना तूफान छे, क्रॉस पर रहू बहु आसान छे, ने कोईनी विदाई थी आऊ बने बहु दिवस थी बारणा बेभान छे। कविताना सरनामे, बुधवारे रात्रे 10 कलाके। વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં। અતિથિમાં વાત કર્યા છે આપણે અમોલ પાલેકરજી સાથે। અમોલજી, આપને બતાયા કે પિતાજી કા એક ડિસિઝન, મમ્મી પપ્પા કા જોઈન્ટ ડિસિઝન કે 9th મે આપકો ઘર સે દૂર દુનિયા કી બાકી ચીજો કી શિક્ષા કે લિયે, જો શાયદ સિર્ફ ક્લાસરૂમ મે નહીં મિલતી, ઘર મે નહીં મિલતી, લેકિન દુનિયા મે એક અકેલા રહેના, અલગ અલગ જો ભી જો સંજોગ આયેગે उनका सामना करना, उनके साथ जुड़ जाना या तो प्रतिकार करना, ये सब शिक्षा के लिए। और आपको अपनी जिम्मेदारी क्या है वो समझ लेना। मेरा सीधा सवाल, पापा गवर्नमेंट सर्वेंट थे जी, जीपीओ में काम करते थे, मिडिल क्लास फैमिली, मम्मी जी भी लोअर मिडिल क्लास, मम्मी जी भी जिस हिसाब से नौकरी प्राइवेट में जॉब करते थे आपके। और मैं इसीलिए ये 1950s की बात मैं कर रहा हूँ, जब घर की औरत बाहर जाके नौकरी नहीं करती थी, उस समय में मेरी माँ जाके काम करती थी और उस काम के साथ हमारे बच्चों का पूरा अच्छी तरह से संगोपन भी करती। नाउ सीधा ये बात पे आ जाते, जिस फ्रेम में कोई भी बंदा जीवन जीता है, भले उसके पास धीरे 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 शायद समृद्धि बढ़ जाती है उनकी,
नॉलेज बढ़ता है, क्वालिफिकेशंस आती है, अवार्ड्स आते, लेकिन वो जो वक्त उसने बचपन में या तो जवानी की शुरुआत में जो उन्होंने निकाले है, आई एम टॉकिंग अबाउट लोअर मिडिल क्लास फैमिली का एक लाइफ स्टाइल, क्या लाइफ टाइम वो अपने जहन में राज करती है? वो यादें, वो जो भी घटनाएं हुई है, वो एक बदल गए, अमोल पालेकर जी का जीवन बदल गया है। हाँ, शायद 50s की बात करें और 90s की या 2000 की बात करें, 80s में जब टॉप पे चल रहे थे अमोल जी, लेकिन वो कहीं ना कहीं वो एक्सपीरियंस पीछा नहीं छोड़ती थी क्या? नहीं, मुझे इस बात का अभिमान है, गर्व है कि उन बातों को मैं भूला नहीं। वो इसलिए कि अगेन एक अनदर लैंडमार्क इन माय लाइफ, ये 10वीं में मैं वहाँ गया, 11वीं में स्कूल ख़त्म हो गई, SSC का ज़माना था, तो 11वीं वो होने के बाद अभी क्या करना है? आई गॉट फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन इन सो मेनी सब्जेक्ट्स वगैरह वगैरह, तो अब क्या करेंगे, कौन सा कोर्स लेंगे? तो मैंने कहा मुझे JJ स्कूल ऑफ आर्ट जाना है। अब अगेन फॉर अ पर्सन, फॉर अ यंग मैन फ्रॉम JJ स्कूल ऑफ आर्ट, तो सीधा सवाल ये उठता था कि आप क्या कमाओगे और क्या खाओगे, और क्या कमाओगे सिर्फ ना सिर्फ अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, परिवार के लिए, तुम्हारा जो कुछ जिम्मा है उसके लिए तुम क्या करोगे? मेरी 3 बहनें थी, मैं अकेला भाई, मिडिल क्लास फैमिली। जब मैंने कहा मैं JJ स्कूल ऑफ आर्ट जाना चाहता हूँ, तो मेरे माता पिता ने ना नहीं कहा। ओके। उन्होंने मुझसे सवाल पूछे, काफ़ी सवाल पूछे, यही कि वो करने के बाद तुमको नौकरी कौन सी मिलेगी, क्या करोगे, कैसे पैसे कमाओगे, अपना जिम्मा कैसे निभाओगे, क्या कर? और इन सब का मेरे पास एक ही जवाब था, मुझे पता नहीं, लेकिन मुझे ये पसंद है, लेकिन मुझे यही करना है, ये मेरा जवाब था। मुझे पता नहीं मुझे क्या काम मिलेगा, मुझे पता नहीं कब मिलेगा, पता नहीं मैं कमाऊंगा कि नहीं, पता नहीं कब कमाना शुरू करूंगा, पता नहीं, और फिर भी तुम यही करना चाहते हो? हाँ, ये जब सारी बहस के बाद उन्होंने कहा कि अगर तुमको इतना विश्वास है तो करो, अपना पूरा तन मन दे के करो, एंड दे अलाउड मी टू गो टू JJ स्कूल ऑफ आर्ट एंड डू फाइन आर्ट्स। और वही मेरे हिसाब से वही डिसीजन आपकी लाइफ में वो टर्निंग पॉइंट था, जहाँ परमिशन दिया और एक आपकी पसंदीदा फील्ड में आप गए। चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल में भी आपने ये वर्ड कहा था कि आजकल के जो भी पेरेंट्स, नॉट आजकल, बरसों से पेरेंट्स यही चाहते कि कार्बन कॉपी बने। तो एक GPO में काम करने वाला बंदा वो भी ये सोच सकता था कि मेरा लड़का भी पढ़ाई करे, गवर्नमेंट की एग्ज़ाम दे और गवर्नमेंट में कहीं जॉब लग जाए, लेकिन उस वक्त मम्मी पापा ने जॉइंट डिसीजन लिया। मेरे हिसाब से आप बार बार मम्मी पापा की जगह आप मम्मी जी का ज़्यादा बताते, माँ ने ये कहा, माँ ने ये कहा, क्या मैं पूछ सकता हूँ कि ज़्यादा प्रभाव माता जी का अमोल जी की करियर में या लाइफ में ज़्यादा है कम्पेयर टू पापा? बिल्कुल सही है वो, इसीलिए मैंने जैसे कहा कि जब घर की औरत जाके बाहर नौकरी नहीं करती थी उस ज़माने में मेरी माँ ने वो काम किया। मेरी माँ बहुत अच्छी पढ़ी लिखी थी, मेरी माँ ने हम लोगों को जो सारे लोगों को जो सपोर्ट किया वो इस कदर था कि वन कैन ओनली एडमायर। और शायद मेरी पूरी ज़िंदगी में मैं औरत का स्थान हमेशा जो वहाँ देखता हूँ, आदमी से थोड़ा ऊपर देखता हूँ, उसका कारण भी शायद यही होगा कि मुझे लगता है कि वी नॉर्मली से कि देर इज़ अ सक्सेसफुल, बिहाइंड अ सक्सेसफुल मैन देर इज़ ऑलवेज अ वूमन। ये भी मैं थोड़ा सा बदल करना चाहूँगा कि
औरत वो उसके पीछे नहीं होती, या तो उसके साथ में होती है या एक्चुअली उसके आगे होती आगे होती है, राह दिखाती है उनको। ओके अमोल जी बात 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 यहाँ पे, क्योंकि मिडिल क्लास फैमिली की आपने बात बताया और ज़्यादातर अमोल पालेकर जी की जितनी भी फिल्में आई उसमें रोल भी उनको ऐसा दिया गया है कि मिडिल क्लास फैमिली का, तो क्या ऐसा हुआ है कि मिडिल क्लास फैमिली में बिलोंग किया, इतने बड़े हुए तो एक्टिंग में इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती थी, क्योंकि जो घर में जो सीन या तो आजू बाजू मोहल्ले वाले जो सीन थे वही सीन एक्टिंग में करनी थी, तो मेहनत कम करनी पड़ी थी क्या? मेरे ख्याल से मुझे अच्छा लग रहा है कि आप एक एक गलत फहमी आगे ला रहे हैं। वो गलत फहमियाँ दिमाग से निकाल, थोड़ा थोड़ी निकाल, और इन लोगों के लिए निकालना चाहता हूँ, किसी सब लोगों के लिए। एक तो पहले ये बात है कि आप जो भी काम करते हैं उसके लिए मेहनत ज़रूरी है। अच्छा कलाकार वही होता है जो उस मेहनत का एहसास लोगों तक नहीं जाने देता। मैं जो काम कर रहा हूँ वो काम उसके लिए मैंने कितनी रिहर्सल्स की, उसके लिए कितने रिटेक्स हुए, कितने बार मुझे वो डायलॉग रटने में मुश्किलात हुई, ये सब वहाँ पता नहीं चलता प्रेक्षक को। उसको लगता है कि अरे ये तो अभी पहली बार ये कह रहा है, ये डायलॉग सलीम जावेद का लिखा नहीं है, ये अमोल पालेकर बोल रहा है। ये क्वालिटी जो एक्टर देता है इसका मतलब ये नहीं होता कि वो मेहनत नहीं करता, बहुत मेहनत करता है, और बहुत ज़्यादा मेहनत का फल फिर वो मिलता है कि वो ही गिव्स यू द इम्प्रेशन दैट उसने कुछ मेहनत नहीं की। जब कोई अच्छा क्रिकेटर एक स्ट्रोक खेलता है तो ऐसे लगता है कि ये तो बड़ा आसान है, मैं भी कर सकता हूँ। लेकिन कोई कहता तो दिखाए, वहाँ खड़े रहने के बाद पता चलता है कि उसके पीछे कितनी मेहनत हुई है, और वो जिस ईज के साथ जिस आसानी के साथ वो करता है उसमें उसकी ग्रेटनेस है। उसके पीछे मेहनत होती है, तो कम मेहनत ज़्यादा मेहनत ऐसा कुछ होता नहीं, मेहनत होती है, और अच्छे दिल से आप जितनी मेहनत करो उसका फल उतना अच्छा मिलता है।